So we are doing chapter working of institutions. In this we are doing topic judiciary. You have read legislature, executive and judiciary is left. Judiciary, third organ of the government that checks the law, whether checks the law that are followed by people or not, and gives punishment to the violators, law violators. Unko punishment deti hai judiciary. So in India we are having integrated judiciary, because all the courts work under the supervision of Supreme Court. Supreme Court, अब आपने क्या करना है? First of all, you will write about Supreme Court. तो आपको बताना है कि Supreme Court is also known as apex court. It is also known as apex court because all the other courts work under the supervision of Supreme Court. Is it clear? वो इसके under work करती है, that's why it is known as apex court. इसे एपेक्स कोर्ट कहा गया, ठीक? इट इज इन दिल्ली. अगर आपको सुप्रीम कोर्ट के बारे में बताना है तो आप बताओगे इट इज नोन एज एपेक्स कोर्ट, इट इज इन दिल्ली, इट इज द हाईएस्ट कोर्ट इन द कंट्री एंड इट्स डिसीजन इज फाइनल. पर्सन हैज टू फॉलो द डिसीजन टेकन बाय सुप्रीम कोर्ट, इट्स डिसीजन इज फाइनल. तो ये आप पहले इसकी इंट्रोडक्शन में बताओगे, फिर आप बताओगे it is headed by chief justice and other judges. Supreme Court is headed by chief justice and other judges. Chief justice and other judges, they are appointed by president. You have read in the powers of president, the chief justice and other judges who are, they are appointed by president. You have read in the powers of president. So Supreme Court is headed by chief justice and other judges, and they are appointed by president. Their age of retirement is 65 years age of retirement at judges ki. Now is it clear? Supreme Court ke judges ki age of retirement is 65. After retirement person cannot work in the lower court. High se wo low nahi aayenge, theek hai? Listen again, it is the highest court in the country. It is known as apex court. Other courts work under it. It is in Delhi. Okay? Phir aapne batana hai ke it is headed by chief justice and other judges. There are other judges also. Chief justice and other judges, they are appointed by president. And their age of retirement is 65 years. So, ye sab kuch aapne pehle isme batana hai, phir aapne batana hai functions of Supreme Court. अब आपको इसके फंक्शंस बताने हैं. फंक्शंस हमने सबके करने हैं. फंक्शंस फर्स्ट आप सुप्रीम कोर्ट के फंक्शन में बताओगे, ओरिजिनल ज्यूरिस्डिक्शन. ओरिजिनल ज्यूरिस्डिक्शन, इन दिस यू विल राइट ओरिजिनल ज्यूरिस्डिक्शन. इसमें आप बताओगे सम ऑफ द केसेस आर कैरिड directly to Supreme Court, that is known its original jurisdiction. कुछ cases directly Supreme Court में ही चले जाते हैं जिन्हें हम कहते हैं original jurisdiction. Listen again, some cases are carried directly to Supreme Court. कुछ cases कहाँ directly चले जाते हैं? Supreme Court में. That is known its original jurisdiction. Now, is it clear? Some cases are carried directly to Supreme Court, that is known its ओरिजिनल ज्यूरिस्डिक्शन. फॉर एग्जाम्पल अब आप एक एक करके बताओगे. फॉर एग्जाम्पल अब फर्स्ट पॉइंट में बताओगे इफ देयर आर क्लैशेस बिटवीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट देन केसेस डायरेक्टली गो टू सुप्रीम कोर्ट. अगर सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट में क्लैशेस हो जाए, डिस्प्यूट्स हो जाए, तो केसेस डायरेक्टली गो टू सुप्रीम कोर्ट. फिर आप सेकेंड पॉइंट में बता दोगे इफ देयर आर क्लैशेस बिटवीन टू और मोर स्टेट्स, अगर दो ज्यादा स्टेट्स में झगड़ा हो जाए, डिस्प्यूट्स हो जाए, देन केसेस डायरेक्टली गो टू सुप्रीम कोर्ट. तब भी कहाँ जाते हैं केसेस? सुप्रीम कोर्ट. फिर आप बताओगे केसेस रिगार्डिंग द वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, वो भी किधर जाते हैं? सीधे सुप्रीम कोर्ट. केसेस रिगार्डिंग द वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स आर ऑल्सो कैरीड डायरेक्टली टू सुप्रीम कोर्ट. नो दिस इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिस्डिक्शन. अब आप इसमें अब बताओगे some of the cases are carried directly to the Supreme Court, that is known its original jurisdiction.
फॉर एग्जाम्पल, अब आप एक एक करके बताओगे केसेस, इफ देयर आर क्लैशेस बिटवीन, सबसे पहले तो आप ये बताओगे इफ देयर आर क्लैशेस बिटवीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट, देन केसेस डायरेक्टली गो टू सुप्रीम कोर्ट. फिर आप बताओगे इफ देयर आर क्लैशेस बिटवीन टू और मोर स्टेट्स, देन अंडर सच सिचुएशंस केसेस डायरेक्टली गो टू सुप्रीम कोर्ट. केसेस रिगार्डिंग द वायोलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स आर आल्सो कैरिड टू सुप्रीम कोर्ट, वो भी कहाँ चले जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट, दैट इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. इज इट क्लियर? नेक्स्ट, अब आगे एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन. एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन, सेकेंड पॉइंट एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन. फर्स्ट आपने बताया ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, थर्ड सेकेंड आपने बताया एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन. नाउ इज इट क्लियर? एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन में आप बताओगे सुप्रीम कोर्ट, हियर्स द डिसीजंस, हियर्स द केसेस विच आर, आप कह सकते हो डिसीजंस अगेंस्ट द लोअर कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट. इफ पर्सन, आप ये बताओगे पर्सन इज नॉट सेटिस्फाइड बाय द डिसीजन ऑफ हाई कोर्ट, देन पर्सन कैन गो टू सुप्रीम कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट कैन चेंज द जजमेंट ऑफ द हाई कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट लोअर कोर्ट्स की जजमेंट को चेंज कर सकती है, मॉडिफिकेशन कर सकती है उसमें, ठीक है? तो आप ये बताओगे इसमें एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन में आप बताओगे सुप्रीम कोर्ट कैन चेंज द जजमेंट ऑफ द लोअर कोर्ट्स, इन कोर्ट्स की जजमेंट को चेंज कर सकती है एंड गिव इट्स ओन डिसीजंस. सुप्रीम कोर्ट कैन चेंज द जजमेंट ऑफ द लोअर कोर्ट्स, लोअर कोर्ट्स मीन्स हाई कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट कैन चेंज द जजमेंट ऑफ द हाई कोर्ट एंड गिव इट्स ओन डिसीजंस, गिव इट्स ओन जजमेंट, अपनी जजमेंट दे सकती है एंड इट्स जजमेंट इज फाइनल बिकॉज इट इज द हाइएस्ट कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट कैन चेंज द जजमेंट ऑफ द हाई कोर्ट एंड गिव इट्स ओन, आप कह सकते हो डिसीजंस, अपने डिसीजंस दे सकती है एंड इट्स जजमेंट इज फाइनल बिकॉज इट इज द हाइएस्ट कोर्ट, क्योंकि ये हाइएस्ट कोर्ट है तो इन कोर्ट्स के डिसीजंस को वो चेंज कर सकती है. नाउ इज इट क्लियर? सुप्रीम कोर्ट के एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन क्या है, इट कैन चेंज द डिसीजंस ऑफ द हाई कोर्ट्स एंड कैन गिव इट्स ओन जजमेंट. इट इज द हाइएस्ट कोर्ट इन द कंट्री एंड इट्स डिसीजन इज फाइनल. नाउ इज इट क्लियर? ये है उसकी एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन कि वो लोअर कोर्ट्स के डिसीजंस को चेंज कर सकती है, अपनी जजमेंट दे सकती है, दैट इज इट्स एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन, ठीक है? नेक्स्ट इज एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन. एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन, एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन, इसमें आप बताओगे सुप्रीम कोर्ट कैन गिव एडवाइस टू प्रेसिडेंट ऑन लीगल मैटर्स. इट कैन गिव एडवाइस टू प्रेसिडेंट ऑन लीगल मैटर्स. इट कैन आल्सो गिव एडवाइस, इट कैन आल्सो गिव एडवाइस ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स. कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस को लेके भी ये प्रेसिडेंट को एडवाइस कर सकती है. फिर हम कहेंगे इट कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. कोर्ट्स कैन इंटरप्रेट, सुप्रीम कोर्ट कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन, दिस इज इट्स एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन. लिसन अगेन, सुप्रीम कोर्ट कैन गिव एडवाइस, लीगल एडवाइस टू द प्रेसिडेंट. इट कैन गिव लीगल एडवाइस टू द प्रेसिडेंट. इट कैन गिव एडवाइस ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स ऑल्सो. कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स पे भी प्रेसिडेंट को एडवाइस दे सकती है, ठीक है? फिर हम कहेंगे कि इट कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन, इट कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. सो ये उसकी एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन है. नाउ इज इट क्लियर? इट इज द एपेक्स कोर्ट, इट इज द हाईएस्ट कोर्ट इन द कंट्री. ऑल द अदर कोर्ट्स वर्क अंडर द गाइडेंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट. इट इज इन दिल्ली. फिर इट इज हेडेड बाय चीफ जस्टिस. देयर आर अदर जजेस, दे आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. देयर एज ऑफ रिटायरमेंट इज 65. इट्स फंक्शंस, सबसे पहले तो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. कुछ केसेस डायरेक्टली किधर चले जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट एंड दैट इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. अब वो कौन कौन से केसेस होते हैं, अगर टू स्टेट्स में, टू और ज्यादा स्टेट्स में क्लैशेस हो जाए
तो एक तो ये, फिर आपका हो गया इफ सेंटर एंड स्टेट में झगड़ा हो जाए या फिर किसी के फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो जाए तो वो केसेस भी डायरेक्टली किधर जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट। एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन, ये इन कोर्ट्स के अगेंस्ट अपने डिसीजन, अपना डिसीजन दे सकती है, इनकी जजमेंट जो भी इन्होंने जजमेंट दी होती है उसको चेंज कर सकती है बिकॉज इट इज द हाईएस्ट कोर्ट। फिर आप कहोगे एडवाइसरी ज्यूरिसडिक्शन, इट कैन गिव एडवाइस टू द प्रेसिडेंट ऑन लीगल मैटर्स एंड ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स। फिर आप बताओगे इट कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन, तो ये है उसकी एडवाइसरी ज्यूरिसडिक्शन। नो इज इट क्लियर? आई थिंक सुप्रीम कोर्ट के बारे में अगर आपको आ जाए तो यू कैन राइट। हाँ, अगर एक बात हो, अगर आपको फंक्शंस ऑफ जुडिशरी आ गया तो आपने सारे फंक्शंस पढ़ने हैं तो जुडिशरी के कॉमन बना देना। फॉर एग्जाम्पल आपको फंक्शंस ऑफ जुडिशरी आ गया तो आप जो जो आपको ठीक लग रहा है आप लिखो कि सॉल्व्स डिस्प्यूट्स, ठीक है, बिटवीन द पीपल, सॉल्व्स डिस्प्यूट्स बिटवीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट, between different states, if there are clashes between different states then court can judiciary settle those disputes। aap kuch bhi combine karke, it is the guardian of our constitution, it is the protector of our fundamental rights, aap kuch bhi fir combine karke functions likh sakte ho, theek hai। aapne aapko agar judiciary ke functions aate hain to aap combine karke likhoge, agar supreme court ke aate hain to aapko ye likhne hai। next is high court। अब आपको अगर आ जाए राइट नोट ऑन हाई कोर्ट्स, ये देखो मैंने यहाँ पे कोर्ट्स लिखा है, ठीक है, वहां पे मैंने कोर्ट लिखा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट एक ही है। हाई कोर्ट्स एट प्रेजेंट आई थिंक देयर आर 23 हाई कोर्ट्स, ठीक। तो इसमें आप बताओगे कि हाई कोर्ट्स जो है ना वो स्टेट लेवल पे वर्क करती है, ठीक, स्टेट गवर्नमेंट की जो कोर्ट होती है दैट इज हाई कोर्ट, ठीक है, ये स्टेट लेवल पे वर्क करती है, ठीक, ये पूरी कंट्री की है, ये स्टेट लेवल पे। तो हम यहाँ पे ये बताएंगे कि इन अवर कंट्री समटाइम्स टू और मोर स्टेट्स हैव कॉमन हाई कोर्ट। हाई कोर्ट इज फॉर द स्टेट, हाई कोर्ट वर्क्स फॉर द स्टेट। स्टेट की कौन सी कोर्ट होती है? हाई कोर्ट। फिर आप बताओगे इन अवर कंट्री टू और मोर स्टेट्स, sometimes two or more states have common high court, for example Punjab and Haryana has common high court and this court that is in Chandigarh, this court is of union territory Chandigarh also। ek minute main fir bata rahi hu, hamari country mein kai baar do aur zyada states ki common high court hoti hai and for example hum yahan pe kahenge Punjab and Haryana ki common high court hai that is in Chandigarh, और यही हाई कोर्ट जो पंजाब एंड हरियाणा की है दैट इज द हाई कोर्ट ऑफ यूनियन टेरिटरी ऑफ चंडीगढ़ आल्सो। मींस दो स्टेट्स की भी हाई कोर्ट है एंड यूनियन टेरिटरी चंडीगढ़ की भी, ये चंडीगढ़ वाली ही हाई कोर्ट जो है वो सब तीनों की है, ठीक है। तो यहाँ भी आप बताओगे कि इट इज आल्सो हेडेड बाय चीफ जस्टिस एंड देयर आर वेरियस जजेस। यहाँ पे चीफ जस्टिस सेम एज सुप्रीम कोर्ट, यहाँ पे भी चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस and they are appointed by president after consulting governor of the particular state। तो governor को president consult करते हैं तो उसकी consultation से वो उन judges को appoint करते हैं। यहाँ पे भी chief justice and other judges होते हैं। तो फिर हम बताएंगे कि high court जो है ये इसके हम फिर functions बताएंगे high courts के। तो first of all same as आप यहाँ पे, जैसे आपने यहाँ पे लिखा है original jurisdiction, सेम यू विल राइट ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। अब हाई कोर्ट के ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन क्या है? आप कहोगे सम केसेस आर कैरीड डायरेक्टली टू हाई कोर्ट एंड दैट इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। फॉर एग्जांपल केसेस रिगार्डिंग मैरिज, मैरिज से रिलेटेड केसेस जो होते हैं एंड वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स एंड इलेक्शन पिटीशन, ये सारे किधर जाते हैं? हाई कोर्ट। लिसन अगेन, मैरिज, फिर आप कहोगे इलेक्शन पिटीशन, और फिर आप बताओगे इलेक्शन पिटीशन आर आल्सो फाइल अप इन हाई कोर्ट्स, जो उसकी रीजनल ज्यूरिसडिक्शन है, ठीक है। फिर हम कहेंगे कि वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, ये सब किधर जाते हैं? हाई कोर्ट में डायरेक्ट चले जाते हैं। हम यहाँ पे कहेंगे कि ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में सम केसेस आर कैरीड डायरेक्टली टू हाई कोर्ट दैट इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। केसेस रिगार्डिंग मैट्रिमोनियल, फिर आप बताओगे के वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, फिर साथ में आप बताओगे इलेक्शन पिटीशन, ये सारे किधर जाएंगे? हाई कोर्ट्स, दैट इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। अब आएगी एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन, सेम एज सुप्रीम कोर्ट। आप बताओगे कि हाई कोर्ट जो है
that can change the decisions taken by lower courts. लोअर कोर्ट्स को हम सबोर्डिनेट कोर्ट्स भी कहते हैं, याद रखना सबोर्डिनेट। पेपर में सबोर्डिनेट वर्ड आ गया तो आप कंफ्यूज नहीं हो जाना, सबोर्डिनेट, सबोर्डिनेट कोर्ट्स, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, कुछ भी। तो हाई कोर्ट जो है कैन चेंज द डिसीजंस ऑफ द सबोर्डिनेट कोर्ट्स एंड गिव इट्स ओन जजमेंट। हाई कोर्ट इनके डिसीजंस को, सॉरी लोअर कोर्ट्स के डिसीजंस को चेंज कर सकती है, कैन गिव इट्स ओन डिसीजंस, अपने डिसीजंस दे सकती है। तो दैट इज इट्स अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन। सुप्रीम कोर्ट इसके डिसीजंस को चेंज कर सकती है, हाई कोर्ट इनके। अब इफ पर्सन इज नॉट सेटिस्फाइड बाय द हाई कोर्ट तो उसके पास फिर दोबारा एक और ऑप्शन है, पर्सन कैन गो टू सुप्रीम कोर्ट। बट यहाँ के बाद पर्सन के पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो ठीक है, आपने कहा हाई कोर्ट कैन चेंज द डिसीजंस ऑफ द लोअर कोर्ट्स एंड कैन गिव इट्स ओन जजमेंट, अपनी जजमेंट दे सकती है। दैट इज इट्स, आप कहोगे अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन, ये उसकी अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन है हाई कोर्ट की। ठीक है, तो इस वजह से आप हाई कोर्ट के फंक्शंस बताओगे। हाई कोर्ट के फर्स्ट फंक्शंस में आपने बता दिया जैसे कि अपीलेट ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, फिर आपने बता दी अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन। तो इसके बाद आप बताओगे सबोर्डिनेट कोर्ट्स के बारे में। Subordinate courts. Listen again. Supreme Court is the apex court. ये इसके decisions को change कर सकती है and can give its own judgment and person has to follow because the last court. ये इनके decisions को change कर सकती है, अपनी judgment दे सकती है. That is its appellate jurisdiction. अब अगर person यहाँ पे satisfied नहीं है, person can go to Supreme Court. यहाँ पे उसके पास option है। और यहाँ पे एज ऑफ रिटायरमेंट जो थी ना जजेस की, दैट इज 62 इयर्स। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की रिटायरमेंट एज इज 65, वेयरएज हाई कोर्ट के जजेस की एज ऑफ रिटायरमेंट इज 62। अब यहाँ से रिटायरमेंट के बाद पर्सन कैन वर्क इन सुप्रीम कोर्ट, वो हायर लेवल पे जाके वर्क कर सकते हैं, बट हाई लेवल वाला लो लेवल पे आके वर्क नहीं करेगा। एज ऑफ रिटायरमेंट ऑफ जजेस ऑफ द हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस की एज ऑफ रिटायरमेंट कितनी है, 62। आफ्टर रिटायरमेंट जजेस जो होते हैं दे कैन वर्क इन सुप्रीम कोर्ट, वो अप लेवल पे जाके वर्क कर सकते हैं, बट अप वाला तो नहीं ना लो पे आएगा। ठीक है, नेक्स्ट, इज इट क्लियर। अब आ जाओ थर्ड, सबोर्डिनेट कोर्ट्स। सबोर्डिनेट कोर्ट्स आर ऑल्सो नोन एज लोअर कोर्ट्स, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, कुछ भी इनको कहा जाता है। ठीक है, तो फिर यहाँ पे हम बताएंगे दीज आर ऑफ टू टाइप्स, ये दो तरह की होती हैं, सिविल कोर्ट्स, क्रिमिनल कोर्ट्स। क्रिमिनल कोर्ट्स आर आल्सो नोन एज कोर्ट ऑफ सेशन जज। क्रिमिनल कोर्ट को क्या कहा जाता है, कोर्ट ऑफ सेशन जज। लिसन अगेन, क्रिमिनल कोर्ट्स आर आल्सो नोन एज कोर्ट ऑफ सेशन जज। नाउ इज इट क्लियर। There are subordinate courts. Subordinate courts are also known as lower courts, district courts. There are two types of subordinate courts, civil courts, criminal courts. Criminal courts are also known as court of session judge. अब आपने दोनों के बारे में बता देना, दोनों के function. Civil courts handle the cases. Civil court जो है that handles civil cases such as आपको regarding, आप कहोगे फॉर एग्जाम्पल आप बता दोगे मैरिज, डिवोर्स, सक्सेशन, अमेंडमेंट एंड प्रॉपर्टी। सिविल कोर्ट्स हैंडल सिविल केसेस रिगार्डिंग प्रॉपर्टी, फिर आप बताओगे मैरिज, डिवोर्स, अमेंडमेंट, सॉरी सक्सेशन, तो ये सारे अडॉप्शन, ये सारे इधर आएंगे। सिविल कोर्ट्स हैंडल द केसेस रिगार्डिंग, कौन से केसेस हैंडल करेगी, सिविल केसेस। सिविल केसेस कौन कौन से होते हैं, प्रॉपर्टी, मैरिज, डिवोर्स, सक्सेशन एंड अडॉप्शन, ये सारे इसमें आएंगे। ठीक है, एंड समटाइम्स डिसीजंस कैन बी टेकन आउटसाइड द कोर्ट। कई बार सिविल केसेस में क्या होता है, डिसीजंस कैन बी टेकन आउटसाइड द कोर्ट विद म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। फॉर एग्जाम्पल टू ब्रदर्स में प्रॉपर्टी को लेकर झगड़ा हो गया, कोर्ट में केस चला गया, बाद में थ्रू सेटलमेंट दे कैन सॉल्व द केस, वो अपना क्विट कर लेते हैं एंड दे कैन सेटल, वो सेटलमेंट कर लेते हैं आउटसाइड द कोर्ट। तो इसे कहते हैं सिविल केसेस। सिविल केसेस कैन बी सेटल आउटसाइड द कोर्ट।
कोर्ट के बाहर विद म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग दे कैन बी सॉल्व्ड। अब आ जाओ क्रिमिनल केसेस, क्रिमिनल केसेस क्रिमिनल कोर्ट्स जो होती हैं दैट डील्स द क्रिमिनल केसेस सच एज, आप बताओगे रिगार्डिंग इसमें क्या क्या आएगा, किडनैपिंग मर्डर थेफ्ट, किडनैपिंग मर्डर एंड थेफ्ट, दीज केसेस कैन नॉट बी सॉल्व आउटसाइड द कोर्ट, कोर्ट के बाहर सॉल्व नहीं होती, दे आर टू बी सॉल्व इन द कोर्ट ओनली, ये कोर्ट के बाहर इनमें सेटलमेंट्स नहीं होती। सो दिस इज अबाउट क्रिमिनल कोर्ट। फिर आप बताओगे क्रिमिनल कोर्ट्स आर आल्सो नोन एज कोर्ट ऑफ सेशन जज। तो क्रिमिनल कोर्ट, अगर ए पर्सन इज नॉट सेटिस्फाइड बाय द डिसीजन ऑफ दीज कोर्ट्स, पर्सन कैन अप्रोच टू हाई कोर्ट। तो इट मीन्स यहाँ के बाद पर्सन के पास सेकेंड ऑप्शन इज हाई कोर्ट एंड थर्ड ऑप्शन इज सुप्रीम कोर्ट। तो दिस इज अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ जुडिशरी। अब ये सारा प्रोसेस जितना मैंने बोला दैट इज टाइम कंज्यूमिंग एंड एक्सपेंसिव, हर बात पे बहुत खर्चा होता है एंड टाइम कंज्यूमिंग भी है। तो अब कुछ लोग तो अप्रोच ही नहीं करते कोर्ट, बिकॉज फंक्शनिंग ऑफ जुडिशरी इज टाइम कंज्यूमिंग एंड एक्सपेंसिव, सो सम पीपल कैन नॉट अफोर्ड इट, कुछ लोग इसे अफोर्ड नहीं कर सकते। दैट्स व्हाई फॉर देम गवर्नमेंट हैज इंट्रोड्यूस्ड लोक अदालत फॉर स्पीडी जस्टिस, गवर्नमेंट हैज इंट्रोड्यूस स्पीडी जस्टिस के लिए गवर्नमेंट ने लोक अदालत इशू इंट्रोड्यूस की 1985 में, दिल्ली में ये इंट्रोड्यूस हुई थी। तो एक ही दिन में इसने 185 केसेस सॉल्व कर दिए थे, एक ही दिन में, इमेजिन 185 केसेस। तो ये स्पीडी जस्टिस, क्योंकि कोर्ट के पास केसेस जो हैं वो पेंडिंग पड़े रहते हैं, तो स्पीडी जस्टिस लोगों को प्रोवाइड करने के लिए लोक अदालत इंट्रोड्यूस की गई। फिर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट पास किया गया कि जो पुअर होते हैं दे कांट अफोर्ड द एक्सपेंसेस ऑफ द कोर्ट, तो गवर्नमेंट ने उनके लिए बिल को भी इंट्रोड्यूस किया, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट। अबाउट दिस वी विल रीड ऑन टुमारो, एंड अवर थ्री टॉपिक्स आर लेफ्ट, लोक अदालत, बिल, एंड हाउ कैन यू से इन अवर कंट्री जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट। बस these three topics are left. After doing these three topics, our lesson working of institutions will be completed, and with this your syllabus will be also completed.